हिचकी बहुत तंग कर रही है दोस्त। सत श्री अकाल दोस्तों, मैं तुहाडा अपना धर्मिंदर सिखों। अज तुहाडे लई उपाय लैके आया हिचकी लई। दोस्तों घरेलू टोटके हुंदे जिहड़े बहुत काम दे हुंदे आ। हिचकी दा कुछ भी करके देख लो, कोई कहंदा उल्टी गिनती कर लो, कोई कहंदा किसी नूं डरा दो, कोई कुछ। ये चीज़ां भी काम करदियां ने, पर एक बड़ा अजमाया होया है कि कोई जिद्दां गुड़ हुंदा है जां टॉफी है, कोई चूसन वाली चीज़ है जिहड़ी वो लो, तुहाडी हिचकी हट जाएगी। अगर चूसन वाली चीज़ नाल जां टॉफी नाल जां गुड़ नाल ये नहीं हटदी, तो सब तो जिहड़ा वधिया उपाय है कोल्ड ड्रिंक। लिमका पियो जां कोई भी कोल्ड ड्रिंक पियो, हिचकी जिहड़ी तुहाडी हट जाएगी। दोस्तों उपाय ने एक टोटके नहीं घरेलू, बट जे अगर कोई तकलीफ है ज़्यादा तो डॉक्टर नाल जरूर कंसल्ट करो, अपने डॉक्टर नाल जरूर गल कर लेनी चाहिए अगर नहीं फर्क पैंदा। थैंक यू वेरी मच।